हेलो दोस्तों, आपका एटी टेक्निकल में हार्दिक स्वागत है। मैं हरदीप सिंह आज आपको ये बताऊंगा कि आप मेरे जैसे अपने यूट्यूब चैनल के लिए धांसू इंट्रो वीडियो कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। सबसे पहले हम अपने प्ले स्टोर में जाते हैं और सर्च करते हैं लेजेंड। हम सर्च करेंगे और देख सकते हैं जो हमारा पहला ऐप है उसे हम ओपन करेंगे। देख सकते हैं मैंने इसे पहले ही इंस्टॉल किया हुआ है, तो हम इसे अपने होम पे जाके ओपन करेंगे। देख सकते हैं आप जैसे ही इस वीडियो को ओपन करेंगे वैसे ही आपको टैग लिखने को आएगा। उसे आप अपने फेसबुक यूट्यूब चैनल का नाम दे सकते हैं। तो मैं लिखता हूँ एटी टेक्निकल से ओके करेंगे और यहाँ पर जो प्ले का ऑप्शन दिख रहा है उसे हम टैप करेंगे। यहाँ पर बहुत सारे वेरिएशन दिए गए हैं, आप इनमें से कोई एक चूज कर सकते हैं। आप यहाँ से कलर भी चेंज कर सकते हैं। रहा बात, आप देख सकते हैं कि इस वीडियो में वॉइस नहीं है, तो इस वीडियो को हम सेव करेंगे, उसके बाद इसमें वॉइस डालेंगे। जैसे हमारा वीडियो सेव हो रहा है। अब हमें इस वीडियो में वॉइस डालने के लिए और एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। तो फिर से हम प्ले स्टोर पे जाते हैं और सर्च करते हैं एंड्रॉइड। जो हमारा फर्स्ट ऐप आया उसे हम इंस्टॉल करेंगे। देख सकते हैं मैंने पहले ही इसे इंस्टॉल किया हुआ है, तो हम यहाँ से इसे ओपन करेंगे। यहाँ पर से आप देख सकते हैं जो आपने लेजेंड से जो वीडियो बनाया, देख सकते हैं यहाँ पर आ चुका है। देख सकते हैं यहाँ पर, इसमें हम टैप करेंगे और यहाँ देख सकते हैं वीडियो हमारा आ गया है। और यहाँ पर एक ऑप्शन देख सकते हैं ऐड म्यूजिक का, उस पर टैप करेंगे और क्या कहते हैं, आप नेट से इस वीडियो के लिए कोई भी रिंगटोन या सॉन्ग डाउनलोड करके डाल सकते हैं। मैंने पहले से इसे डाउनलोड करके रखा है, अब इसे हम ऐड करेंगे। फाइल पे जाते हैं, मैंने इसे यूसी ब्राउज़र यूसी मैंने से डाउनलोड किया, तो यूसी डाउनलोड दिस वन। देख सकते हैं यहाँ पर जो ओरिजिनल वॉल्यूम है और जो म्यूजिक वॉल्यूम है, ये जो वीडियो का पहले का वॉल्यूम था वो है, जो वो आप डालने वाले हैं वो
तो आप जानते हैं कि इस वीडियो में कोई वॉल्यूम नहीं था, इसलिए हम इसे लो कर देते हैं और इसे फुल कर देते हैं। अब यहाँ पर ऐड म्यूजिक का टिक बटन, इसे टैप करेंगे, कंटिन्यू। देख सकते हैं हमारा वीडियो बन चुका है। अब इसे हम प्ले करेंगे। वीडियो को देखने के लिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। आप हमें कमेंट्स भी कर सकते हैं, जिसके ज़रिए हम आपको नए नए एक्साइटिंग वीडियो भी डाल सकते हैं जो आप चाहें। अलविदा, फिर मिलेंगे अगले वीडियो पर।